क्या आपकी गैस चूल्हा है जिसको ऑन करने पर, चालू करने पर आती है आवाज? तो इस तरह की प्रॉब्लम गैस चूल्हे में क्यों आती है, चलिए हम लाइव डेमो दिखाते हैं आपको गैस चूल्हे के पास ले जाकर। यहाँ पर हम चलिए गैस चूल्हे के पास आ चुके हैं और यहाँ पर हम बर्नल को देखते हैं, बिल्कुल देखेंगे ध्यान से। तो ये जो बर्नल है अभी बिल्कुल बराबर बैठा हुआ है। चलिए अब इसको एक बार चालू करते हैं। तो ये देखिए इसकी जो आग है बिल्कुल बराबर जल रही है, लेकिन ठीक इसी तरह हम इसको बंद करके उसके बाद इसकी बर्नल अगर थोड़ी सी गैपिंग आ जाती है फिर क्या होती है, चलिए देखते हैं। तो इसके बाद हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए ये जो बर्नल है इसके बीच में थोड़ी सी हमने गैपिंग कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। अब इसको हम बिल्कुल चालू करके देखते हैं क्या होती है। तो ये देखिए चूल्हा जो है बिल्कुल इस तरह से आवाज़ करने लगी है और जो इसकी जो गैस की लो है वो ठीक से नहीं उठ रही है। सिंपल बस यही कारण होती है कि गैस चूल्हे में आवाज़ आने की। दोस्तों इसके बाद हम बर्नल को बिल्कुल ठीक से लगाते हैं। फिर इसके बाद हम इसको चालू करते हैं। तो ये देखिए इसकी जो लो है बिल्कुल बराबर जलने लगी है। बहुत सिंपल छोटी सी प्रॉब्लम होती है, अगर गैस चूल्हे में आवाज़ आए तो हम बिल्कुल सिंपल तरीके से ठीक कर सकते हैं, सिर्फ इसमें बर्नल की प्रॉब्लम आ जाती है। दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलते हैं गैस चूल्हे से जुड़ी नई वीडियो लेकर नई जानकारी के साथ।